सलाम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। इंडियन इलेक्ट्रिकल्स के इलेक्ट्रिक वर्क और टेक्निकल वर्क चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये हमारी टेबल पर एक मिक्सर ग्राइंडर रखा हुआ है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसे चलाते हैं तो ये बहुत तेज़ी से साउंड करता है। तो आइए इसे देखते हैं, इसे समझते हैं, इसे ठीक करने का प्रयास करते हैं। इसमें क्या हुआ है ये पता करते हैं। तो शुरू करते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों, पहले ये कपलर पुश वाला है, ये खोल लेंगे और इसमें देखेंगे कि आसपास चाल तो नहीं है। दोस्तों, इसमें चाल तो बिल्कुल भी नहीं है। एक बार फिर से इसे चला कर देखते हैं। आवाज़ बिल्कुल थोड़ी सी इसकी अजीब सी ही आ रही है। तो पहले अपन इसकी मोटर को खोल कर देख लेते हैं। ये कपलर अलग करने के बाद में इसे टेढ़ा कर लेंगे, नीचे के स्क्रू ओपन कर लेंगे और ये ओवरलोड स्विच की भी वायरिंग अलग कर लेंगे। दोस्तों, ये इसकी मोटर मैंने अलग कर ली है। इसके यहाँ ऊपर भी मुझे चाल नहीं दिख रही है और नीचे भी चाल नहीं दिख रही है। तो मैं मेरे मोटर को खोल लेता हूँ। तो ये मोटर को ओपन कर लिया है। ये ऊपर का बुश है, ये लगभग ख़राब नहीं है और मुझे ऐसा लगा कि ये मोटर पूरी तरीके से ढीली पड़ी हुई है। ये मोटर वाइब्रेट कर रही है, ऐसा मुझे लगता है। ये इसकी बॉडी में आर्मेचर टच हो रहा है, ऐसा लगता है। मैं एक बार नीचे वाला बुश भी चेक कर लेता हूँ, बुशों की साफ सफाई कर लेता हूँ। लो, पूरा ढीला पड़ा हुआ है और ये भी हाथ से खुल रहा है। ऐसे में जब मिक्सर चलेगा तो वाइब्रेशन होगा और वाइब्रेशन से साउंड होगा। पहले मैं नीचे वाला बुश भी चेक कर लेता हूँ, फिर हम देखते हैं। दोस्तों, ये थोड़ा सा थिनर ले लिया है। इसकी फील्ड में कार्बन काफ़ी है और ये आर्मेचर की भी ऊपर की सफाई कर लेंगे। दोस्तों, अगर यहाँ कार्बन होगा तो मिक्सर चलेगा तो सही, पर उतनी स्पीड, उतनी जान नहीं आएगी। साफ सफाई प्रॉपर कर लेंगे। और वैसे दोस्तों, ये मोटर एल्यूमिनियम ही है, ज़्यादा दमदार मोटर नहीं है। ये इसके वायर वाइट नज़र आ रहे हैं। ये वाले नट प्रॉपर फुल टाइट करने होंगे। वाइब्रेशन ज़रा भी इसमें होना नहीं चाहिए। और ये दोस्तों, थोड़ा सा ऑयल इसके शाफ्ट के नीचे वाले सिरे में लगाएंगे, थोड़ा सा ऑयल ऊपर वाले सिरे में लगाएंगे। और ये दोस्तों, आयरन बॉल छर्रा ये मिक्सर के आर्मेचर के यहाँ रखकर इस मोटर में नीचे की ओर लगा देंगे। तो ऑयल लगा देंगे। मैं फिटिंग कर लेता हूँ।
इसको वापस इज इट इज़ कस देंगे, फ्री कर लेंगे अच्छे से। और थोड़ा सा दोस्तों ये बॉडी वाले स्क्रू भी जम के टाइट कर देंगे, प्रॉपर टाइट कर देंगे। ये इसे प्रॉपर लगा दिया है, ऐसा ही काम इधर भी कर लेंगे। दोस्तों ये सीरीज का अरेंजमेंट कर लिया है, ये सीरीज है, ये बाकी सब डायरेक्ट है, और ये दोस्तों एम्पियर है। तो हम इसे पहले ये फिटिंग बराबर कर ली है, सीरीज में लगा के टेस्ट कर लेते हैं। ये दोस्तों ये न्यूट्रल, और ये 1 स्पीड, ये 2 स्पीड, ये 3 स्पीड। 100 वोल्ट का बल्ब है, ये मोटर चलेगी नहीं, यहाँ 200 वोल्ट का बल्ब होता तो चलती। ये मैंने डायरेक्ट लगा लिया है, और ये बिल्कुल दोस्तों साउंड प्रॉपर हो गया है, इसका स्पीड भी बेहतरीन हो गई है। और ये एम्पियर भी यहाँ आप देखेंगे, 1.5 एम्पियर, 2.5 एम्पियर से शुरू होता है, 1.5 एम्पियर पर रुक जाता है। और ये ताकत भी बहुत है। तो इसको साउंड लेस हमने बना लिया है। अब मैं इसे इसकी बॉडी में प्रॉपर फिट करके फिर आपको एक बार और बतलाता हूँ दोस्तों जब भी फिटिंग करें ये इस प्रकार के रबड़ के वाइसर ज़रूर लगाएं। ये वाइब्रेशन से बचने के लिए होता है। ये नहीं होंगे तो मिक्सर जब स्टार्ट होगा मोटर झटका लेती है, तो इससे वाइब्रेशन से बचा जा सकता है। और ये रबड़ के वाइसर लगा के इस तरीके से इसे लगा देंगे, और ये रबड़ की रिंग ये भी ऊपर इसको हलने डुलने नहीं देगी, ये लगा लेंगे। और दोस्तों ये ऊपर का टॉप कवर लगा देंगे, और इसे नीचे से स्क्रू से लगा देंगे। दोस्तों चाहता मैं इसमें बूस्ट डाल सकता था, पर ये दोस्तों हमारी कम्युनिटी का ही मिक्सर है। हमारी कम्युनिटी से मतलब है टेक्नीशियन समाज, मजदूर समाज, ये वेल्डर भाई है। कोई जात पात वाली बात मैं नहीं कर रहा हूँ। हमारी कम्युनिटी से मतलब है ये हमारे कामकाज के समकक्ष मजदूर भाई है, वेल्डिंग का काम करता है। उसने हमें कहा कि ये इसकी आवाज़ बंद कर देना, जितना कम हो सके उतना खर्चा लेना। तो ये दोस्तों मैंने इसे प्रॉपर फिट कर दिया है। अब ये बाकी का और फिटिंग करके एक बार आपको और चला कर बतलाता हूँ। और ये दोस्तों इस तरीके के स्क्रू ये यहाँ बॉडी में लग जाएंगे और टाइट हो जाएगा। और ये दोस्तों दाग काफ़ी लग गए हैं, इसे मैं साफ सफाई कर लेता हूँ। काम आपका बोलना चाहिए, काम करा है, काम दिखना चाहिए। अब इसे चेक करते हैं, डायरेक्ट में ही लगा लेंगे। और ये अब इसका साउंड है, प्रॉपर साउंड आ रहा है, तीनों स्पीड बराबर वर्क कर रही है। तो ये दोस्तों इसे हमने बड़ी आसानी से बगैर पैसा लगाए ठीक कर लिया। आप भी कर सकते हैं, ज़रा सोच के समझ के विचार करके कोई काम करेंगे तो काम कोई मुश्किल नहीं है। और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। ओके, टेक केयर, धन्यवाद।